आज किचन में बन रहा है रे प्याज का कीमा। स्प्रिंग अनियन का नाम तो सुना ही होगा। तो जिस पॉट में भी आपने कुक करना है उसमें हमने सारी चीजें मैरिनेट कर देनी। मटन का कीमा हमने प्यार से पॉट में डम करना है। मेरी तरह बिल्कुल नहीं, इसमें जाएगा जिंजर गार्लिक पेस्ट, चॉप्ड गार्लिक, स्लाइस किया हुआ जिंजर, कुछ ग्रीन चिलीज, ढेर सारा चॉप किया हुआ अनियन और स्प्रिंग अनियन भी हमने डालना है। हमने यहाँ पर ग्राइंड करना है पालक को बर्फ के साथ ताकि इसका कलर इंटैक्ट रहे। मैंने सरसों का तेल अच्छे से हीट अप करके फिर ऐड किया। आप कोई भी कुकिंग ऑयल यूज कर सकते हैं। उसके बाद जाएंगे बेसिक से स्पाइसेस जो नीचे कैप्शन में लिख जाएंगे। और अगर मुझे ऐसा इंसान कह रहा है कि ये इजी रेसिपी है, मतलब वाकई में ये इजी है और मुझसे इंस्पायर होकर कोई कम नहीं करिएगा, क्योंकि ये वाली रेसिपी में एक हफ्ते के बाद अपलोड कर रही हूँ। अच्छा गया सारी चीजों को मिक्स करके इसको मैरिनेट होने रखना है 1 घंटे के लिए। जब कीमा अच्छे से पानी रिलीज कर देगा तो इसमें ऐड करना है हमने दही एंड लेमन जूस। इसे अच्छे से कुक करेंगे एंड दैट्स इट। अढ़ाई प्याज का कीमा इज कंप्लीटली रेडी। सर्व इट विद एनी काइंड ऑफ अ रोटी और पराठा। You'll surely love this combo, and also this is a shout out for my first ever fan encounter. Thank you so much girl for motivating